बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। ये डॉलिस का फ्रिज है। ऊपर तो कूलिंग बिल्कुल सही कर है और नीचे वाली देखिए बिल्कुल कूलिंग है भी नहीं इसके अंदर। बिल्कुल प्लेट के ऊपर पानी आ रहा है। बिल्कुल कहीं से हल्की सी भी कूलिंग बिल्कुल नहीं आ रही, ठंडक भी नहीं हो रही। और ऊपर वाले हिस्से है वो बिल्कुल ओके। मसला इसका यही आ रहा है, नीचे वाले कूलिंग नहीं है। अभी हम इसके पीछे से देख रहे हैं, इसके जितने भी इसके टाँके वगैरह जोड़े हैं सब चेक कर लिया तो कहीं से ये लीक नज़र नहीं आ रहा, कहीं से भी ऑयल का निशान नहीं नज़र आता। जब कहीं से ये लीकेज होता है तो ऑयल का निशान नज़र आता है। अभी हमने करंट सार के जितने भी इसके जॉइंट लगे हुए हैं, पैप के टाँके लगे हुए हैं, कहीं से भी ऑयल महसूस नहीं हो रहा। तो गैस पीछे करंट सार में मट्टी भी बहुत है। ये देखें, ये मट्टी की वजह